हेलो दोस्तों, मैं हूं रॉयल रफ़ी और आप देख रहे हैं रॉयल रफ़ी 01 यूट्यूब चैनल। तो आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे टॉपिक पर जो कि ओल्ड मॉडल CI कास्टरॉन इंजन के ऊपर है, ओल्ड बुलेट के ऊपर। तो उसका हम करने वाले हैं रिस्टोरेशन। तो पहले आपको गाड़ी दिखाते हैं कि गाड़ी कैसी है देखने में और बनने के बाद क्या होगा, कितनी अच्छी लगेगी या नहीं लगेगी, वो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं मुझे। और पहले मैं आपको गाड़ी की कंडीशन दिखाता हूँ क्या है और उसमें कितना काम करेंगे हम, वो भी आपको बताएंगे। और कितना खर्चा हुआ वो भी हम वीडियो के लास्ट में आपको ज़रूर बताएंगे। तो पहले आपको गाड़ी दिखाते हैं और थोड़ी गाड़ी का साउंड भी दिखाते हैं, क्योंकि हम इसमें इंजन का भी काम करने वाले हैं। तो आइए मैं आपको पहले थोड़ा स्टार्ट करके दिखा दूं। तो दोस्तों ये गाड़ी का साउंड है। तो दोस्तों यही है वो दिलों की धड़कन, ठक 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 ठक। देखो यही है वो दिलों की धड़कन। तो हम आज इस दिल की धड़कन को और भी अच्छा करने वाले हैं। तो दोस्तों हम गाड़ी फटाफट डिसमेंटल कर लेते हैं और आपको दिखाएंगे डिसमेंटल करते हुए। और आपको ये भी बताएंगे कि इसमें कौन कौन सा पार्ट्स हमें डालना है, या कितने पार्ट्स इसके अंदर ख़राब हो गए हैं, या जनरली कितने पार्ट्स चेंज होते हैं। तो फटाफट गाड़ी को डिसमेंटल कर लेते हैं। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें लोगों को, ताकि और भी लोग देख सकें इस वीडियो के लिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो दोस्तों हमारी सारी गाड़ी डिसमेंटल हो गई है। ये हमारा इंजन खुला हुआ पड़ा है सारा, और ये हमारी पूरी गाड़ी पड़ी है। ये सारी गाड़ी हमारी डिसमेंटल हो गई है। आप देख सकते हैं सब पूरी गाड़ी को हमने डिसमेंटल कर दिया है। तो हमें करना क्या है, अभी तो बहुत रात हो गई है, आप देख सकते हैं बिल्कुल रात हो गई है फ़िलहाल। तो ये सारा सामान हमने निकल का अलग कर रखा है, पेंट का अलग करके सारा सामान निकल और पेंटिंग में दे देते हैं। और जैसे ही सारा सामान तैयार हो जाएगा, जैसे ही सारा सामान तैयार हो जाएगा तो हम फटाफट गाड़ी को असेंबल करेंगे और बहुत जल्द वीडियो आने वाला है। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक भी करें और शेयर भी करें। तो मिलते हैं जल्दी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।